गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। आज गोटे नुआ वीडियो आप स्वागत जनाऊँ। देखो पंजाब मोर बीटल छेड़ी बरबरी बकटा मोर बरबरी बक यहाँ सब बीटल छेड़ी पंजाब मगेची। यहाँ पंजाब बकटा तार पिछुआ यहाँ बरबरी छेड़ी। इटा गोटे गर्भ आज यहाँ पकईसी फुलटा बेसी कम दिन पकईसी गोटे 15-20 दिन पकईसी। इटा मन का तो मुझे खेड़ी मका आण बोलते ताके देखो तो बढ़िया चोरुचंती गोटे 50 केजी मिश्र आनी रखवा ना मुखा मन इटा मन देख पेटा मन